Good morning, students of class 4th. Students, I'm sure all of you are happy and healthy. Students, in my last video, I had completed Unit 14, Simple Present Tense of your English grammar book. And I'm sure all of you have completed all the exercises of Unit 14 in your grammar book and notebook. Children, today I'm going to start with Unit 15, Pronouns of your English grammar book. So all of you, please take out your English grammar book and turn to page number 56, Unit 15, Pronouns. Children, please take out your English grammar book. Turn to page 56, Unit 15, Pronouns. Children, all of you know that pronouns are the words that are used in place of nouns to avoid repetition of noun. Now, children, if you look at the sentences given on page 56 of your English grammar book, look at the examples. This is Jane. Jane is a smart girl. I like Jane. Here, the noun is Jane. Fine. And it's a proper noun in the first sentence. And we are going to use the pronoun she for Jane. This is Jane. She is a smart girl. I like her. So we are replacing the pronoun she in place of Jane to avoid repetition of noun. है ना? सबको यहाँ दिख रहा है कि Jane के लिए हमने कौन सा pronoun use किया? She to avoid repetition of noun. Then if you look at the second example, these are orchids. Orchids are flowers. I buy orchids. बार बार इसमें orchid repeat हो रहा है ना? तो अब हम orchid की जगह क्या use करेंगे? Pronoun. So, our sentence will be, these are orchids. They are flowers. I buy them. And for orchids, we have used the pronoun they and them. Then, if you look at the third example, Mr. Gupta is a doctor. Mr. Gupta treats patients. We admire Mr. Gupta. So, again, we'll write the sentence replacing the pronouns in place of noun. Mr. Gupta is a doctor. He treats patients. We admire him. So, children, you see, we have used she, her in the first sentence. Then we have used they, them in the second sentence, and we have used he and him in the third sentence. Clear? So these are all pronouns which we have used in place of nouns. Now, children, first sentence we have used she and her. Now you should know that she is the subject pronoun, whereas her is the object pronoun. ये she subject pronoun क्यों है? क्योंकि ये जो she है, ये subject noun को इसने replace किया है. Whereas her object pronoun क्यों है? क्योंकि यहाँ पे Jane object है. And you need to keep in mind कि जो subject pronouns है, they all come before the verb, and the object pronoun they come after the verb. In the second sentence, they subject pronoun है और they हम third person plural के लिए use करते हैं. Whereas them is the object pronoun which is used for third person plural. तो you need to keep in mind that subject pronoun comes before the verb and object pronoun comes after the verb. Now if you look at the third example, you can see he is subject pronoun क्योंकि इसमें Mr. Gupta subject है. Whereas him, यहाँ पे Mr. Gupta object बन गए. So you need to keep in mind कि subject pronouns जो है वो जहाँ पे noun subject होता है उनको replace करते हैं, and object pronoun वो जहाँ पे noun sentence में object होता है उनको replace करते हैं. And subject कौन है? The one who does the action. And object क्या है? The one who receives the action. Now children, besides the subject pronoun and object pronoun, you should also know that we also use pronouns to show that a thing belongs to someone.
हम प्रोनाउंस को वहां भी यूज करते हैं जब हमें बताना होता है कि कोई पर्टिकुलर चीज किसी को बिलोंग करती है. सच प्रोनाउंस आर कॉल्ड पोजेसिव प्रोनाउंस. उन प्रोनाउंस को हम क्या बोलते हैं? पोजेसिव प्रोनाउन. फॉर एग्जाम्पल, माइन, योर्स, आर्स, हर्स, एसेट्रा. फाइन, दिस आई बी एक्सप्लेनिंग व्हेन आई डू द एक्सरसाइज. नाउ यू नो दैट प्रोनाउन इज अ वर्ड विच इज यूज इन प्लेस ऑफ अ नाउन. अ सब्जेक्ट प्रोनाउन इज यूज एज अ सब्जेक्ट इन द सेंटेंस, वेयर एज एन ऑब्जेक्ट प्रोनाउन इज यूज एज एन ऑब्जेक्ट इन द सेंटेंस. And possessive pronouns your possession. Now children, the most important thing, there's a table given on page 57. Now you please write over here, learn by heart. Is table ke upar aap learn by heart likho. Why? Because jab tak ye table learn nahi hoga, pronoun samajhna mushkil hai. Clear? Now I'll explain this personal pronoun table. This really is very important children. ये अगर आपने learn कर लिया तो फिर आपको pronoun समझना आसान हो जाएगा. Person, ठीक है, अभी आपको पता होना चाहिए कि English grammar में three persons होते हैं. The first person, the second person and the third person. First person कौन? जो बोल रहा है. Second person जो सुन रहा है. और थर्ड पर्सन कौन? जिसके बारे में बात हो रही है. क्लियर? सो देन कम्स द सब्जेक्ट प्रोनाउन, देन द ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. सब्जेक्ट प्रोनाउन जो नाउन सब्जेक्ट होते हैं उनको रिप्लेस करते हैं, और ऑब्जेक्ट प्रोनाउन जो नाउन ऑब्जेक्ट होते हैं उनको सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट प्रोनाउन रिप्लेस करते हैं. एंड पोजेसिव प्रोनाउन जो पोजेशन बताते हैं. फाइन, a first person, that means the one who is speaking. First person, ठीक है, जो बोल रहा है वो अगर कोई singular है, वो singular है तो उसके लिए हम क्या use करते हैं? I. क्या use करते हैं बेटा? I. First person, किसी एक के लिए जो बोल रहा है वो I. ठीक है, plural होगा then we use we. I becomes we. ये first person, ठीक है, जो बोल रहा है. अब ये I जो है object pronoun में me हो जाता है, और we जो है object pronoun में us हो जाता है. And possessive pronoun I becomes mine and we becomes ours. Clear? मतलब वो pronouns जो possession बताते हैं कि कोई पर्टिकुलर चीज किसको बिलोंग करती है. अगर फर्स्ट पर्सन है वहां सिंगुलर जो बोल रहा है वो अपने लिए अगर कोई चीज बताएगा तो माइन, और एक से ज्यादा है तो वो अपने लिए बताएगा तो आर्स. देन कम्स द सेकेंड पर्सन. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर ये समझ गए तो फिर कोई दिक्कत नहीं हो गई. और यहां सिंगुलर एंड प्लूरल दोनों के लिए हम यू यूज करते हैं. बोथ सिंगुलर एंड प्लूरल हम क्या यूज करते हैं बेटा? यू. यू यहां पे सिंगुलर के लिए भी यूज होता है और प्लूरल के लिए भी. सेकेंड पर्सन कौन? जो सुन रहा है. ठीक है, और ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यू रिमेन्स यू ओनली. ऑब्जेक्ट प्रोनाउन में यू रिमेन्स यू ओनली फॉर सिंगुलर एज वेल एज प्लूरल, वेयर एज इन पोजेसिव प्रोनाउन इट बिकम्स योर्स. क्लियर? नाउ द थर्ड पर्सन.
ओके, थर्ड पर्सन अगर कोई मेल है तो उसके लिए सब्जेक्ट के लिए हम मेल सब्जेक्ट है तो हम उसके लिए ही यूज करेंगे. अगर कोई सिंगुलर फीमेल है तो उसके लिए हम थर्ड पर्सन शी यूज करेंगे. मगर मतलब कि अगर हम किसी एक पर्सन के लिए बात कर रहे हैं जो मेल है उसके लिए हम ही यूज करेंगे, किसी हम फीमेल की बात कर रहे हैं वो सिंगुलर है तो उसके लिए हम शी यूज करेंगे. एंड अगर कोई एनिमल है, नॉन लिविंग थिंग है, तो उसके लिए हम इट यूज करेंगे. अगर हम किसी एनिमल या नॉन लिविंग थिंग की बात कर रहे हैं तो उसके लिए हम इट यूज करेंगे. वेयर एज प्लूरल कोई भी हो, वेदर पर्सन एनिमल और थिंग, उनके लिए हम ऑब्जेक्ट प्रोनाउन दे यूज करेंगे. क्लियर? अब ही जो सब्जेक्ट प्रोनाउन है वो ऑब्जेक्ट में होके हिम बन जाता है. शी ऑब्जेक्ट प्रोनाउन बिकम्स हर, इट रिमेन्स इट ओनली, एंड दे बिकम्स देम. क्लियर? दे जो है सब्जेक्ट प्रोनाउन है, ये ऑब्जेक्ट प्रोनाउन में क्या हो जाता है? देम. वेयर एज पोजेसिव प्रोनाउन में ही बिकम्स हिज, हर, सॉरी शी बिकम्स हर्स, एंड इट बिकम्स इट्स, एंड दे बिकम्स देयर्स. पॉजिटिव प्रोनाउन में एक माइंड को छोड़ के, एक माइंड को छोड़ के आप देखोगे सबके एंड में जनरली एस आता है. दिस इज अ ट्रिक टू आइडेंटिफाई दी पॉजिटिव प्रोनाउन. बस एक माइंड है जिसके एंड में एस नहीं आता है, बाकी आप देखोगे तो सबके एंड में एस आता है. So this is a trick for you to identify the possessive pronoun. So children, you really need to learn this table. ये table learn हो जाएगा तो फिर कोई issues नहीं हो. Clear? So learn this table children. And now I'm going to start with exercise 1. Okay, exercise 1 is underline the pronouns and tell whether they are subject, object, or possessive pronouns. Now, look at the first one. This has already been done for you, but then still I'll be explaining. This chair is mine. Now, look at this sentence carefully. This chair is mine. Clear? Ab isme हमें क्या करना है? प्रोनाउन को अंडरलाइन करना, आइडेंटिफाई करना है कि वो कौन सा है, सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट या पॉजेसिव प्रोनाउन. दिस चेयर, ये तो नाउन है, इज माइन. और माइन किसके लिए यूज किया है? फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, कि अगर कोई चीज बिलोंग करती वो पोजेशन बताता है तो वो माइन यहां यूज करते. तो माइन क्या है? माइन इज पॉजेसिव प्रोनाउन. क्लियर? Okay, then the second one, we
और ये आप तभी कर पाओगे जब आपको पर्सनल प्रोनाउंस का टेबल लर्न होगा. देन द सेकेंड वन इज वी डू नॉट ईट टू मैनी स्वीट्स. क्लियर? आप ध्यान से यहां पे देखो, इसमें हमें क्या करना है, प्रोनाउन को अंडरलाइन. वी डू नॉट ईट टू मैनी स्वीट्स, इसमें प्रोनाउन कौन सा है, वी, है ना. और वी अगर हम इफ यू गो बैक टू द टेबल, तो वी हम फर्स्ट पर्सन के लिए जो बोल रहे हैं, और एक से ज्यादा लोग अगर बोल रहे हैं तो आई की जगह क्या हो जाता है प्लूरल में, वी. और ये कौन सा प्रोनाउन है, क्योंकि वी डू नॉट ईट, ईट वर्ब है ना, ईट वर्ब है. वर्ब से पहले जो आता है वो सब्जेक्ट प्रोनाउन, और वर्ब के जो बाद आता है जो एक्शन रिसीव करता है वो ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. एंड दूसरी बात ये कि जो पोजेसिव प्रोनाउन है वो पोजेशन शो करता है. तो यहाँ पे तो ये वर्ब के पहले है, तो वी कौन सा प्रोनाउन है, दिस इज सब्जेक्ट प्रोनाउन. सो वी इज, वी राइट इट एज सब्जेक्ट प्रोनाउन. जो भी वर्ब के पहले आएगा, जो एक्शन करेगा, वो क्या होगा बेटा, सब्जेक्ट प्रोनाउन. देन द थर्ड वन, इन दिस देयर इज अ मिसप्रिंट चिल्ड्रन, प्लीज मेक एस ऑफ सन कैपिटल. द सन इज अ स्टार, इट गिव्स अस हीट एंड लाइट. क्लियर? अब यहां पे ध्यान से देखो, द सन इज अ स्टार. यहां पे सन क्या है, सब्जेक्ट है. ठीक है, अब सब्जेक्ट के लिए हमने कौन सा प्रोनाउन यूज किया है, इट. इट ये सन के लिए हमने क्या यूज किया है, इट यूज किया है. तो एक इट प्रोनाउन है. गिव्स वर्ब है, वर्ब से पहले है, तो ये इट कौन सा प्रोनाउन है, सब्जेक्ट प्रोनाउन. वेल एज अब गिव्स के बाद देखो अस है, गिव्स के बाद अस है ना. और अस क्या है, वर्ब के बाद आ रहा है, तो ये क्या है ना, ये ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है. क्लियर? सो वी राइट इट सब्जेक्ट प्रोनाउन. और अस जो है वो क्या है, ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. क्लियर? वर्ब के बाद जो एक्शन रिसीव करे वो ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. ऑब्जेक्ट प्रोनाउन ऑब्जेक्ट नाउन को रिप्लेस करते हैं. क्लियर? देन दी फोर्थ वन, डोंट गिव दिस टॉय टू हिम, इट इज आज. अब इस सेंटेंस में ध्यान से देखो, डोंट गिव दिस टॉय टू हिम, है ना. तो यहां पे आप देखो हिम है, गिव के बाद आ रहा है, तो हिम कौन सा प्रोनाउन होगा, हिम एक्शन रिसीव कर रहा है, तो ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. इट इज आज, यहां पे इट किसके लिए यूज किया गया है, दिस टॉय के लिए, और वो इससे पहले है, तो इट क्या है, इट आपका सब्जेक्ट प्रोनाउन है, और आज बता रहा है पोजेशन की, वो टॉय किसको बिलोंग करता है ना, वो हमारा है, तो आज पोजेसिव प्रोनाउन. सो वी राइट दिस एज हिम. हिम कौन सा प्रोनाउन है, हिम, क्योंकि हिम एक्शन वर्ब के बाद है, एक्शन रिसीव कर रहा है, तो ऑब्जेक्ट प्रोनाउन. इट सब्जेक्ट प्रोनाउन बिफोर द वर्ब. और आर्स
पोजेशन बता रहा है, सो पोजेसिव प्रोनाउन. क्लियर? सो आज पोजेशन बता रहा है इसलिए पोजेसिव प्रोनाउन. सो चिल्ड्रन विद दिस आई एंड टुडेज वीडियो. दैट्स ऑल फॉर टुडे. डू लर्न द टेबल ऑफ पर्सनल प्रोनाउन. दैट्स ऑल फॉर टुडे. थैंक यू चिल्ड्रन. हैव अ गुड डे अहेड.